साउंड इफेक्ट, जिससे एक वीडियो बहुत ही ज्यादा एंगेजिंग और इंटरेस्टिंग हो जाती है। और मैं अपनी वीडियोस में सारी साउंड इफेक्ट यूट्यूब से उठाकर यूज करता हूँ, लेकिन आज मैं खुद घर पे ही बहुत ही अलग अलग तरीकों से साउंड इफेक्ट्स बनाने वाला हूँ और लास्ट में उससे एक फाइनल प्रोडक्ट। तो सबसे पहले मैंने घर पे ही बहुत सारी अलग अलग चीजों से साउंड इफेक्ट्स बनाने का ट्राई करा, जैसे इस पेपर को फाड़ते हुए और इसकी बॉल बनाते हुए। फिर मैंने एक ग्लास लिया और उसके ऊपर चम्मच से मारकर इसकी साउंड रिकॉर्ड करी। फिर अपने सीपीयू के अंदर से आने वाली साउंड और साथ में कीबोर्ड पे टाइप करने की और माउस पे क्लिक करने की। एंड इसके बाद टिंग वाली साउंड के लिए मैंने एक कॉइन को टॉस करा। फिर मैं घर से बाहर चले गया और भी इंटरेस्टिंग साउंड इफेक्ट ढूंढने के लिए, और यहाँ पर एक लकड़ी को तोड़ने की, इन पत्तों को हिलाने की और दो पत्थरों को आपस में मारने की साउंड इफेक्ट ले ली। फिर थोड़ी सी एडिटिंग के बाद तैयार है हमारा फाइनल प्रोडक्ट।